हेलो, माई सेल्फ डाइटिशियन दीप एंड वेलकम टू दीप्स किचन। आजकल बहुत ज्यादा ठंड है और इस ठंड में अपने आप को कैसे आपने गर्म रखना है उसके लिए आज हम बनाएंगे चाय। यस, आज हम बनाने जा रहे हैं गर्मा गर्म चाय। बट ये चाय जो है वो आपके टाइप की नहीं है, ये है मेरे टाइप की। दिस इज अ हर्बल टी। जो हम चाय बनाने जा रहे हैं उसके लिए इंग्रेडिएंट्स क्या हैं। सबसे पहले तो ये है जिंजर और उसके बाद इलायची, स्मॉल कार्डिमम एंड 1/4 टीस्पून ऑफ अजवाइन, हाफ टी स्पून ऑफ सौंफ। उसके बाद मैंने लीव्स लिए हैं, इसमें है तुलसी लीव्स जिसको बेसिल बोलते हैं एंड मेरे पास है 2 गावा लीव्स। बनाने के लिए हमें चाहिए पैन और उसमें 1.5 गिलास ऑफ वाटर ऐड करूंगी जिससे हमारे पास 2 कप टी बन जाएगी। तो ये हम इसको गर्म करते हैं पानी को और इसमें मैं 1-1 करके सभी इंग्रेडिएंट्स डालूंगी। दिस इज अजवाइन एंड स्मॉल कार्डमम, देन है जिंजर को मैंने थोड़ा पीस लिया था, हाफ टी स्पून ऑफ सौंफ, देन मेरे पास है तुलसी लीव्स और उसके बाद ये जो गावा लीव्स हैं इनको मैं थोड़ा सा क्रश कर दूंगी। क्रश करके इसको अच्छे से उबाल लेना है। अब आप पानी को अच्छे से उबलने जा रहे हैं तो इसके बहुत सारे फायदे हैं, जैसे कि ये आपको बॉडी को हीटअप तो करती है। इसके अलावा ये इसमें जो मैंने गावा लीव्स यूज किए हैं उसके अलग से बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि वो शुगर पेशेंट के लिए अच्छी है एंड आपको बीपी को बढ़ने नहीं देगी, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करती है, उसमें विटामिन सी भी है, आर्थराइटिस के लिए अच्छा है। तो इसके अलावा जो मैंने इसमें सौंफ, इलायची ये यूज की है और इसमें जिंजर यूज किया है वो डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा और इसके साथ जैसे कफ कोल्ड होता है तो उसको भी कम करेगा। जैसे आपको फीवर हो तो फीवर को भी ये चीजें जो हैं कंट्रोल करती हैं। तो ओवरऑल इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो आपकी डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा एंड आपको जल्दी भूख भी नहीं लगने देगा और इसलिए वेट लॉस में भी हेल्प करेगी। तो इसलिए इस टी के मल्टीपल बेनिफिट्स हैं। में ऐसा फील होता है कि हम लोग हैवी चीजें खाते हैं तो स्टमक में जैसे भारीपन आ जाता है या फिर कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, तो उसके लिए भी ये जो डिटॉक्स हमारी टी है वो बेनिफिट करे। अब जैसे विंटर में समटाइम्स तुलसी आपके पास अवेलेबल नहीं होती, तुलसी लीव्स सूख जाते हैं, तो आप तुलसी लीव्स की जगह पे तुलसी सीड्स यूज कर सकते हो या फिर आपके पास जैसे तुलसी का ऑयल हो, इसेंशियल ऑयल, तो आप उसको टी बनने के बाद कप में 2 ड्रॉप्स उसके भी डाल सकते हो। तो ये आपको कफ और कोल्ड के लिए और जिसका या थ्रोट इन्फेक्शन है तो उसके लिए बेनिफिट करेगा। बॉईल हो चुकी है तो मैं गैस ऑफ करके अब हम इसको एक कप में छान लेंगे। तो ये 2 कप टी बन चुकी, टी बन के रेडी है। आप इस टी को अगर पियेंगे तो आपको एसिडिटी, गैस जैसी प्रॉब्लम कुछ नहीं होगी और ये आपको विंटर में बचा के रखेगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए एंड ताकि मैं आपको और अच्छी वीडियोस लाती रहूं जो कि आपकी इम्यूनिटी को इंक्रीज करे और आपको हेल्दी बनाए रखे। थैंक यू।